हिमाचल में रविवार को मंडी जिले में हुई बारिश ने एक बार फिर तबाही मचा दी है। जिले की ओट तहसील के कुछ हिस्सों में बीती रात से जारी भारी बारिश ने जमकर तबाही मचाई। कुछ स्थानों पर फ्लैश फ्लड की सूचना मिल रही है। सूत्रों का कहना है कि जिले में टकोली, पनारसा और नगवाई में फ्लैश फ्लड के कारण काफी ज्यादा नुकसान होने की जानकारी है। कितना नुकसान हुआ है इसकी अभी आधिकारिक सूचना नहीं है। ऊपरी पहाड़ी पर हुई बारिश ने काफी मलबा पानी के साथ बहकर हाईवे तक पहुंच गया है, जिससे कई घरों में पानी और मलबा घुस गया। साथ ही कई वाहन भी इसकी चपेट में आ गए हैं। वहीं टकोली मंडी के चौक पर भी काफी ज्यादा मलबा आ गया है। मंडी पुलिस के अनुसार मंडी कुल्लू राष्ट्रीय राजमार्ग पर भूस्खलन के कारण फिलहाल झलोगी में राष्ट्रीय राजमार्ग अवरुद्ध है। सूचना मिलते ही अधिकारी मौके पर पहुंच गए हैं और स्थिति की निगरानी कर सड़क मार्ग को बहाल करने के लिए जेसीबी की मदद से काम शुरू करवा दिया गया है। सड़क मार्ग को बहाल होने में लगभग 4 से 5 घंटे का समय लग सकता है। वहीं कटोला कामन होकर जाने वाला वैकल्पिक मार्ग भी अभी फिलहाल अवरुद्ध है, लेकिन 1 घंटे के अंदर हल्के वाहनों के लिए इसे बहाल कर दिया जाएगा। प्रशासन की टीमों ने तुरंत प्रभाव से राहत एवं बचाव कार्य शुरू कर दिया है। ओट तहसील के तहत आने वाले सारा नाला के पास 4 लेन निर्माण में लगी कंपनी के कार्यालय के साथ बहते नाले ने भी रौद्र रूप धारण कर लिया। ऐसे में कंपनी के कार्यालय की सुरक्षा दीवार क्षतिग्रस्त होने की सूचना है और बताया यह भी जा रहा है कि जब नाले ने अपना रौद्र रूप धारण किया तो यहाँ रह रहे कर्मचारियों ने भागकर अपनी जान बचाई। हालांकि अभी तक किसी भी तरह का कोई जानी नुकसान होने की सूचना नहीं है।